सोचिए, एक माँ बस अपने बच्चे की खांसी दूर करना चाहती थी। उसने बड़े प्यार से अपने बच्चे को 1 चम्मच कफ सिरप दिया ताकि उसका बच्चा ठीक हो जाए। पर उस माँ को क्या पता था, वही सिरप उसके बच्चे की जिंदगी की आखिरी डोज बन जाएगी। 2022 और 2025 के बीच में दुनिया भर के 300 से ज्यादा बच्चे, मोस्टली 5 साल के बच्चे मारे गए। और कारण टॉक्सिक कफ सिरप जिनके अंदर था इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट डाइथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल। ये वही केमिकल है जो एंटीफ्रीज और गाड़ियों के ब्रेक फ्लूइड में यूज होता है। ये ट्रेजेडी गैम्बिया, इंडोनेशिया, उज्बेकिस्तान, कैमरून और इंडिया तक फैली। हर जगह कहानी सिर्फ एक ही थी, माँ के हाथ में दवा और बच्चे के लिए जहर। मैन्युफैक्चरर्स ने इंडस्ट्रियल ग्रेड केमिकल्स लिए, उनका प्रॉपर टेस्ट तक नहीं किया और भाई कप सिरप बना दिया। कुछ ने तो कैश और गूगल पे से रॉ मटेरियल लिए ताकि प्रॉपर ट्रेल ना हो पाए। और सबसे शॉकिंग बात तो ये है, इनमें से कई फैक्ट्रीज इंडिया में थी, जैसे हरियाणा की मेडेन फार्मास्यूटिकल्स। इनके सिरप ने गैम्बिया में 70 बच्चों की जान ले ली। उत्तर प्रदेश की मैरियन बायोटेक, उज्बेकिस्तान में 68 बच्चे मारे गए इस सिरप से। और जब खौफ इंडिया में पहुंचा, मध्य प्रदेश और राजस्थान में 14 बच्चे कोल्ड्रिफ और डेक्स्ट्रोमेथोर्पन सिरप से मारे गए। टेस्ट रिपोर्ट ने बताया कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल की टॉक्सिक लिमिट 500 गुना ज्यादा थी, 500 गुना भाई। और सबसे शॉकिंग बात यह है कि कुछ रेगुलेटर्स ने तो इन कंपनीज को बचाने की कोशिश भी की। करप्शन, लूप होल्स और जुडिशियल कॉन्फ्लिक्ट ने एक ग्लोबल अकाउंटेबिलिटी वैक्यूम क्रिएट कर दिया। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी अलर्ट्स निकाले, वार्निंग्स दी, पर उनके पास एनफोर्समेंट पावर ही नहीं थी। ये सब पहली बार नहीं हुआ है। 1937 में अमेरिका में भी ऐसे ही सिरप ने 100 लोगों की जान ली थी। पर आज 90 साल बाद भी दुनिया वही गलती दोहरा रही है। एक कप सिरप, एक छोटी सी बोतल, पर उस छोटी सी बोतल में छुपा था दुनिया का सबसे बड़ा फार्मास्यूटिकल का स्कैम, एक कारपोरेट ग्रीड, और जिसमें सबसे ज्यादा कीमत चुकाई मासूम बच्चों ने। रियल पॉइजन वाज नॉट इन द बॉटल, इट वाज इन द सिस्टम।